नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं कि प्रॉपर तरीके से पीसी असेंबल आप कैसे कर सकते हो। स्पेशली आप अगर गेमिंग पीसी बनाना चाहते हो तो कैसे आपको बनाना चाहिए, कौन सा प्रोसेसर लेना चाहिए, कौन सा मदरबोर्ड आपको लेना चाहिए, कौन सा रैम आपको लेना चाहिए, कौन सा पावरफुल एसएमपीएस आपको लेना चाहिए, सब कुछ इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। और इस बॉक्स के अंदर में हम लोगों को कौन सा एक्सरसाइज मिलता है जो कि हम लोगों को कैसे यूज़ करना है, सब कुछ इस वीडियो में आपको पूरा देखने को मिलेगा। और देखिए आज मेरे पास है गीगाबाइट का AMD सॉकेट AM4 सपोर्टेड प्रोसेसर वाला जो मदरबोर्ड है, B550 मदरबोर्ड का मॉडल है। और देखिए मैंने यहाँ पे AMD Ryzen 5 ले लिया है। जैसे कि आप लोगों को पता है Ryzen 9 अभी चल रहा है, लेकिन आप अगर सस्ते में मतलब कम बजट में आप पीसी बिल्ड करना चाहते हो तो Ryzen 5 आपके लिए सही रहेगा, बेस्ट रहेगा। तो चलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको नॉलेज मिलेगा कि कौन सा प्रोसेसर, कौन सा मदरबोर्ड कैसे हम लोगों को असेंबल करना है। और इसके बॉक्स के अंदर जो जो एक्सेसरीज हम लोगों को मिलता है कैसे फिट करना है प्रॉपर तरीके से, सब कुछ नॉलेज आपको मिलेगा। और अनबॉक्सिंग भी हम करेंगे और दोस्तों आपको पूरा नॉलेज देंगे इसके बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे निवेदन है, आप अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देना ताकि मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे पहले आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए गीगाबाइट B550M DS3H वाला जो मॉडल है, B550 के ऊपर बहुत सारा वेरिएशन वाला मदरबोर्ड आपको मिल जाएगा। तो आपको देखना है कि कौन सा मदरबोर्ड आपको लेना है, क्योंकि अनबॉक्सिंग करने के बाद ही आपको समझ में आएगा। देखिए यहाँ पे मैं सील ओपन कर रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हम लोगों को क्या मिलता है, SATA केबल मिलता है 2। देखिए पहले तो हम लोग एक हार्ड डिस्क में लगाते थे और एक डीवीडी राइटर में लगाते थे पुराने ज़माने में, लेकिन अभी आप पीसी के साथ हर कोई एसएसडी और हार्ड ड्राइव लगा रहा है। तो आप एक एसएसडी के लिए यूज़ कर सकते हो और एक हार्ड ड्राइव के लिए यूज़ कर सकते हो। और आपके पास अगर मतलब M2 वाला एसएसडी है तो आपको इसकी ज़रूरत नहीं है, तो आप एसएसडी के बदले में हार्ड ड्राइव या डीवीडी राइटर में ये वाला लगा सकते हो, आपको अगर डीवीडी राइटर की ज़रूरत है। और देखिए हम लोगों को यहाँ पे बड़ा सा एक मदरबोर्ड हम लोगों को मिल जाता है, बड़ा सा एक मदरबोर्ड मिल जाता है। मैं यहाँ पे ओपन करके दिखा देता हूँ आप लोगों को। तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का है। देखिए बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का है। तो यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं, मैं यहाँ पे बता देता हूँ आप लोगों को। देखिए यहाँ पे जो AM4 का सॉकेट है यहाँ पे AMD वाला, तो यहाँ पे आपको प्रोसेसर लगाना है। मैं आगे जाके इंस्टॉल करके भी दिखाऊंगा आप लोगों को। और देखिए कैसे करना है, यहाँ पे जो लॉक लगा हुआ है इसको कैसे खोलते, कैसे इंस्टॉल करते, सब कुछ इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे देखिए 4 स्लॉट आपको दिया गया है DDR4 का, चारों स्लॉट। मतलब आप अगर चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मतलब रैम यहाँ पे इंस्टॉल किया जाए तो आप कर सकते हैं। मतलब 8 GB करके आप 4 रैम यहाँ पे लगा सकते हो, सपोर्टेड है। मतलब 32 GB सपोर्टेड आपको मदरबोर्ड यहाँ पे मिल रहा है। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे एक चिप आपको मिल रहा है जो कि नॉर्थ ब्रिज साउथ ब्रिज का चिप है, यहाँ से ही कंट्रोल होता है। और यहाँ पे देखिए 4 SATA पोर्ट आपको दिया गया है। 4 SATA पोर्ट में आप चारों डिवाइस लगा सकते हो, मतलब हार्ड ड्राइव, डीवीडी ड्राइव और एसएसडी वगैरह आप यहाँ पे लगा सकते हो। और यहाँ पे देखिए M2 और NVMe का स्लॉट दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे फॉन्ट ऑडियो, फॉन्ट USB और यहाँ पे जितना सारा पावर, हार्ड डिस्क लाइट और कैबिनेट लाइट वगैरह आप यहाँ पे रीसेट वगैरह यहाँ पे लगा सकते हो। यहाँ पे स्पीकर भी लगा सकते हो, सब कुछ यहाँ पे लगा सकते हो। अभी देखिए मेन बात क्या है, यहाँ पे SMPS का 24 पिन जैसे कि हर मदरबोर्ड में रहता है। और यहाँ पे देखिए 6 पिन का
सॉरी दोस्तों, यहाँ पे 8 पिन का प्रोसेसर पावर यहाँ पे दिया गया है। तो नॉर्मल मदरबोर्ड में आपको 4 पिन मिलेगा, लेकिन इस मदरबोर्ड में देखिए 8 पिन का प्रोसेसर पावर यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे देखिए जो सॉकेट होता है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे बहुत ही डिज़ाइन किया है, बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन किया है, अल्ट्रा ड्यूरेबल बोल के। और यहाँ पे हीट सिंक भी दिया गया है जो चिप वगैरह लगा हुआ है। लेकिन दोस्तों इसका और यहाँ पे देखिए 2 स्लॉट यहाँ पे आपको दिया गया है ग्राफिक्स कार्ड का, और यहाँ पे एक मिनी PCI भी आपको मिल रहा है। तो इस ग्राफिक्स कार्ड का स्लॉट में ग्राफिक्स कार्ड भी लगा सकते हैं और नॉर्मल दूसरा कार्ड वगैरह भी आप लगा सकते हो। और मिनी PCI में आप पैरेलल कार्ड, साउंड कार्ड वगैरह आप आराम से इंस्टॉल कर सकते हो आप अगर चाहते हो। और दोस्तों यहाँ पे और भी पोर्ट आपको मिल रहा है। देखिए यहाँ पे USB 3 का एक्स्ट्रा पोर्ट आपको दिया गया है। कैबिनेट फ्रंट पैनल में आपको अगर USB 3 का ऑप्शन है तो आप यहाँ से इंस्टॉल करके आराम से यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे देखिए सिस्टम फैन, आप सिस्टम में और दूसरा फ़ैन लगा सकते हो यहाँ से कनेक्ट करके। और यहाँ पे देखिए CPU फैन लिखा हुआ है, तो CPU का जो कूलर फैन है वो यहाँ पे आपको इंस्टॉल करना है। और इसका देखिए जो मेन पार्ट है, जो मैं बोल रहा था कि B550 का जो वेरिएशन है, तो आप अगर 550 ये वाला मॉडल लोगे, B550 देखिए यहाँ पे DS3H वाला मॉडल लोगे तो आपको देखिए यहाँ पे VGA पोर्ट नहीं मिलेगा दोस्तों। यहाँ पे सुपर HD सुपर VGA आपको मिल रहा है, और यहाँ पे आपको HDMI मिल रहा है, और USB 3 का 2 पोर्ट मिल रहा है, USB 2 का 2 पोर्ट मिल रहा है, और यहाँ पे देखिए USB 3 और USB 2। तो मतलब आपको 3 USB 2 और 3 USB 3 का पोर्ट मिल रहा है। और यहाँ पे लैन केबल जो कि गीगाबाइट का गीगा लैन आपको मिल रहा है। और यहाँ पे भी देखिए और 2 आपको USB 2 वाला पोर्ट मिल रहा है। तो टोटल मिला के देखिए 5 USB 2 और 3 USB 3 पोर्ट आपको मिल रहा है। और यहाँ पे देखिए PS2 का भी ऑप्शन दिया गया है। आप अगर मतलब ऐसा कीबोर्ड यूज़ कर रहे हो जिसमें PS2 आपको चाहिए, तो यहाँ पे एक आपको मिल रहा है। आप माउस में भी यूज़ कर सकते हो, और आपको अगर कीबोर्ड में करना है तो कीबोर्ड में भी यूज़ कर सकते हो। इसके लिए देखिए यहाँ पे 2 कलर आपको मिल रहा है कि माउस भी सपोर्ट होगा और कीबोर्ड भी सपोर्ट होगा। तो यहाँ पे और देखिए यहाँ पे नॉर्मल साउंड कार्ड हम लोगों को मिलता है सिस्टम में, बोर्ड में। तो आप ये वाला साउंड कार्ड से बहुत ही आराम से साउंड वगैरह ले सकते हो। और आपको अगर ज़्यादा से ज़्यादा साउंड चाहिए तो आप एक्स्ट्रा यहाँ पे मिनी PCI में आराम से इंस्टॉल कर सकते हो। तो दोस्तों चलिए अभी हम क्या करेंगे, अभी बोर्ड में सब कुछ इंस्टॉल करेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो Ryzen 5, इसको हम पहले दिखाए थे। देखिए Ryzen 5 हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि अभी मार्केट में आपको Ryzen 9 आपको आराम से मिल जाएगा। तो आपको कम बजट में एक सुपर फास्ट PC बिल्ड करना है, तो मेरा सजेशन यही है कि आप Ryzen 5 ले लीजिए। इसका परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छा है। देखिए 4000 सीरीज़ का प्रोसेसर है, बहुत ही अच्छा है और आपको बेनिफिट मिलेगा। तो दोस्तों इसके अंदर हम लोगों को क्या क्या मिलता है, तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। तो देखिए AMD Ryzen 5 का जो मॉडल नंबर है AMD Ryzen 5 4600G, तो आपको ये वाला प्रोसेसर मिल जाएगा। देखिए 4.2 GHz का प्रोसेसर है, और यहाँ पे 6 कोर है, आपको 3.7 GHz का बेस भी आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे चलिए हम अनबॉक्सिंग कर लेते हैं पैकेट को। तो देखिए यहाँ पे बॉक्स में और कुछ नहीं है, देख सकते हैं कुछ भी नहीं है। यहाँ पे एक यूज़र मैनुअल दिया गया है, आप चाहिए तो देख लीजिएगा। यूज़र मैनुअल आप आराम से रीड कर सकते हो। और यहाँ पे देखिए हम लोगों का प्रोसेसर है, देखिए AMD Ryzen 5 4600G, यहाँ पे Ryzen 5 लिखा हुआ है। और इसके साथ एक स्टिकर भी हम लोगों को मिलता है जो कि बहुत ही बढ़िया है।
और देखिए मेन जो हम लोगों को मिलेगा यहाँ पे कूलर फैन। तो दोस्तों इंटेल के तुलना में आपको AMD में जो कूलर फैन मिलता है वो देखने में भी बढ़िया है और परफॉर्मेंस भी बहुत ही बढ़िया है। और पहले ज़माने में जो AMD का कूलर फैन मिलता था हम लोगों को, वो ज़्यादा अच्छा नहीं था। लेकिन अभी जो AMD ने जोड़ दिया है कूलर के ऊपर, क्योंकि जैसे कि आप लोगों को पता है कि AMD विंटर सीज़न के लिए बहुत ही अच्छा है और समर सीज़न के लिए थोड़ा सा घटिया था। लेकिन अभी आपको जो कूलर आपको मिलेगा इसके साथ, जो कि आपको समर सीजन में भी बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देगा। तो देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया है, इसका लोगो भी यहाँ पे है। तो चलिए इसको हम इंस्टॉल करते हैं, इसको साइड में रखते देते हैं। तो अभी दोस्तों आपको देखना है कि हम लोगों को कैसे इसको बिठाना है। तो देखिए यहाँ पे पहले से ही लॉक लगा हुआ है, तो हम कैसे बिठाएंगे इसको, हम ऐसे बिठा नहीं सकते। तो दोस्तों ये वाला जो लॉक आपको दिख रहा है वो स्क्वायर वाला जो कूलर फैन आता है उसके लिए ये वाला लॉक आपको दिया जाता है, जो कि हम लोग ऊपर से लॉक करते हैं। तो इसके लिए देखिए यहाँ पे लॉक का सिस्टम भी है। तो आपके पास अगर दूसरा कोई फ़ैन यूज़ करना चाहते हो इसके बदले में, तो आप आराम से इस लॉक में वो वाला कूलर फैन लगा सकते हो। तो हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को इसको बाहर निकलना है, क्योंकि इसकी ज़रूरत नहीं है। हम लोगों को ये वाला कूलर फैन यहाँ पे इंस्टॉल करना है। तो हम कैसे करेंगे, तो चलिए ध्यान से देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आपका प्रोसेसर अगर ठीक ठाक से इंस्टॉल होगा नहीं तो आपका जो परफॉर्मेंस है वो भी आपको ज़्यादा अच्छा नहीं मिलेगा। तो आपको क्या करना है, इसको खोल देना है। इसकी ज़रूरत नहीं है हम लोगों को। देखिए आराम से खुल जाएगा। अभी देखिए पीछे हम लोगों को ये वाला जो सपोर्टिंग कवर है वो हम लोगों को मिलता है। तो इसकी ज़रूरत है, इसके अंदर ही हम क्या करेंगे, प्रोसेसर का जो फैन है उसको सेट करेंगे। तो उससे पहले हम लोगों को कैसे प्रोसेसर इंस्टॉल करना है बहुत ही ध्यान से देखिएगा दोस्तों, बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इसको आपको थोड़ा सा राइट की तरफ पुल करना है और आराम से आपको निकल जाएगा। आप अगर ऐसे करोगे, ऊपर से पुल करोगे तो लॉक टूट सकता है। तो आपको राइट साइड में थोड़ा सा पुल करके इसको अनलॉक करना है। तो देखिए इसका जो स्लॉट है वो भी थोड़ा सा मूव हो रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे, देखिए थोड़ा सा मूव हो रहा है। तो आपको पूरा ऊपर करना है और प्रोसेसर को यहाँ पे इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम लोगों के पास प्रोसेसर है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा देखना है कि कैसे करना है। तो यहाँ पे देखिए लॉक सिस्टम यहाँ पे बना हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं। और ऐसे ही आपको यहाँ पे बिठा देना है। तो ज़्यादा हड़बड़ी मत कीजिए, इसको आराम से यहाँ पे बिठा दीजिए। देखिए आराम से बैठ जाएगा, देख लीजिए। और इसको लॉक कर दीजिए। तो देखिए आराम से यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। अभी हम क्या करेंगे, जो प्रोसेसर का फ़ैन है वो यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। तो बहुत ही आसान है।
आराम से यहाँ से थोड़ा थोड़ा करके आराम से आप यहाँ पे टाइट कर दीजिए। तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है कि इंटेल प्रोसेसर में कोई भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि पिन प्रोसेसर में पिन होता नहीं है, तो बहुत ही आसान है। तो AMD में बहुत सारा कमेंट मेरे पास आता था कि AMD प्रोसेसर कैसे इंस्टॉल किया जाए, क्योंकि प्रोसेसर में पिन होता है तो थोड़ा सा डर भी लगता है कि पिन अगर टूट जाए तो क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे CPU फैन का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे CPU फैन हम इंस्टॉल कर देंगे। अभी देखिए पूरा हम लोगों का प्रोसेसर इंस्टॉल हो चुका है, और आप यहाँ पे 8GB 4GB 8GB कुछ भी लगा सकते हो, आपके हिसाब से आप लगा लीजिएगा। तो हम क्या करेंगे, एक बार एक रैम लगाएंगे टेस्टिंग के लिए, और आप लोगों को फाइनली दिखाएंगे मदरबोर्ड को ऑन करके। तो देखिए यहाँ पे हाई परफॉर्मेंस वाला रैम भी मिलता है, जो कि हीट सिंक के साथ आता है। आप अगर गेमिंग के लिए PC को यूज़ करना चाहते हो तो मेरा सजेशन यही है, जो रैम आपका कौसर का मिलेगा, कौसर का रैम बहुत ही अच्छा है, जो कि आपको 3200 मेगाहर्ट्ज का मिल जाएगा, जो कि आपको पूरा हीट सिंक के साथ आता है। तो वही वाला रैम आप यूज़ कीजिए, वाला अच्छा परफॉर्मेंस आप लोगों को मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, नॉर्मल एक स्टारलाइट का रैम मेरे पास है अभी फ़िलहाल, तो इसको हम इंस्टॉल करके आप लोगों को दिखाएंगे। तो देखिए यहाँ पे 2 लॉक होता है, लॉक को अनलॉक कीजिए, रैम को बिठा दीजिए, ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा। तो आप अगर PC के गेमिंग PC के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो हीट सिंक वाला रैम यूज़ कीजिए। और आपको जो मेन चीज़ आपको बताना है कि आपको जो भी प्रोसेसर मदरबोर्ड यूज़ करना है कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपके पास एक अच्छा पावरफुल वाला SMPS होना चाहिए, क्योंकि SMPS से ही आपको DC वोल्टेज मिलता है, जो कि AC वोल्टेज से कन्वर्ट होकर DC वोल्टेज आप लोगों को मिलता है, जो कि पावरफुल होना चाहिए। नहीं तो आपका जो PC है वो स्लो काम करेगा। क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि आप अगर सस्ता वाला SMPS लगा लोगे तो आपका जो PC का परफॉर्मेंस है वो अच्छे तरीके से आपको नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए 24 पिन का यहाँ पे मैंने लगा दिया, और नॉर्मल मदरबोर्ड में देखिए दोस्तों यहाँ पे 4 पिन प्रोसेसर का पोर्ट मिलता है, लेकिन यहाँ पे आपको 8 पिन का प्रोसेसर पावर मिल रहा है। तो आपको वही वाला SMPS लेना है जिसमें आपको 8 पिन प्रोसेसर पिन आपको मिल जाएगा। आप अगर नॉर्मल SMPS लोगे तो वहाँ पे आपको ये वाला 8 पिन का प्रोसेसर पिन नहीं मिलेगा, तो आपको वही वाला SMPS लेना है। तो यहाँ पे मैं लगा देता हूँ। और आपके पास जो मॉनिटर है, मॉनिटर के पास सुपर वीडियो या आपके पास HDMI पोर्ट होना चाहिए, नहीं तो आपको डिस्प्ले नहीं मिलेगा। तो आपको देखना है कि आपके पास कौन सा मॉनिटर है। पहले से आपके पास अगर मॉनिटर है तो आप उसी हिसाब से मॉडल नंबर चूज़ कीजिएगा। B550 में VGA का पोर्ट भी मिलता है, तो उसका मॉडल नंबर थोड़ा सा अलग है, तो आपको देखना पड़ेगा। और आपके पास अगर HDMI सुपर वीडियो का पोर्ट है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए अभी PC को ऑन करते हैं। तो SMPS में पावर दे देंगे और PC को सिंपली ऑन करेंगे। कीबोर्ड माउस भी यहाँ पे हम लगाए थे।
देखिए दोस्तों, यहाँ पे PS2 के ऊपर जो दो USB पोर्ट आपको मिल रहा है, ये स्पेशली कीबोर्ड और माउस के लिए है, और जो जितना सारा एक्स्ट्रा USB पोर्ट है वो अलग से आप यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे आपको फ्रंट पैनल का जितना सारा ऑप्शन है आपको मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे आपको पावर का ऑप्शन मिलेगा, इसको सिंपली ऑन कर दीजिए। तो देखिए स्टार्ट हो चुका है, अभी डिस्प्ले भी आ जाएगा। तो जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे अमेरिकन का जो बायोस है वो यहाँ पे आपको शो कर रहा है, और वर्सन वगैरह सब कुछ यहाँ पे आपको दिख रहा है, कॉपीराइट सब कुछ यहाँ पे जो बायोस वर्सन है वो यहाँ पे दिखाता है। और यहाँ पे देखिए न्यू CPU इंस्टॉल यहाँ पे आपको दिख जाएगा, प्रेस CS टू रीसेट। तो TMP जो है, TMP आपको अगर रीसेट करना है तो Y यहाँ पे दबा दीजिए। तो इसके बारे में बाद में बात करेंगे। आज का जो टॉपिक है कि आपको कैसे मदरबोर्ड में प्रोसेसर इंस्टॉल करना है, जो कि मैंने आप लोगों को दिखा दिया। तो इसके ऊपर आपको अगर कोई भी क्वेश्चन आए तो कमेंट सेक्शन में डालिए, क्या जानना चाहते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा आप लोगों का हेल्प करने का, और हो सके तो उसके ऊपर एक दूसरा वीडियो बना देंगे। तो देखिए यहाँ पे जो CMOS क्लियर हो चुका है, अब इसको ओके कीजिए तो आपको PC पूरा रेडी मिल जाएगा। देखिए बायोस भी यहाँ पे खुल चुका है, यहाँ पे इजी मोड में आपको मिल जाएगा, और यहाँ पे एडवांस मोड में भी आप जाके बहुत ही बढ़िया कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हो। और यहाँ पे दोस्तों जो ख़ास बात है, यहाँ पे आपको CPU फैन का RPM भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा। देखिए रोटेशन पर मिनट, जो मिनट में 2000 के ऊपर यहाँ पे रोटेशन में आपका फ़ैन घूम रहा है। और यहाँ पे सिस्टम फैन 2 जो है वो यहाँ पे इंस्टॉल नहीं है, इसलिए यहाँ पे NA आपको दिख रहा है। और यहाँ पे देखिए सिस्टम फैन 1 भी यहाँ पे इंस्टॉल नहीं है। आप अगर गेमिंग के लिए यूज़ करना चाहते हो तो ज़रूर आप सिस्टम में फैन 1 और फैन 2 लगा दीजिए। और यहाँ पे देखिए SATA में कोई भी डिवाइस अभी अटैच नहीं है, इसलिए यहाँ पे नहीं दिखा रहा है। और यहाँ पे देखिए DRAM जो स्टेटस है वो यहाँ पे मैंने एक 4GB का 2667 मेगाहर्ट्ज़ वाला एक रैम यहाँ पे इंस्टॉल किया है, इसलिए ये वाला दिखा रहा है। आप चाहिए तो 8GB करके 32GB तक यहाँ पे सपोर्ट हो जाएगा। और यहाँ पे जो CPU का मॉडल वगैरह सब कुछ यहाँ पे दिख रहा है, देख सकते हैं। CPU फ्रीक्वेंसी और टेम्परेचर वगैरह, वोल्टेज वगैरह सब कुछ यहाँ से आप मैनेज कर सकते हो, सब कुछ यहाँ पे आपको मिल जाएगा। और एडवांस मोड में दोस्तों आपको जो भी कॉन्फ़िगरेशन करना है वो यहाँ से आप कर सकते हो बहुत ही आसान से। तो बायोस के बारे में आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानना है तो कमेंट सेक्शन में डालिए, मैं उसके लिए अलग से वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो जरूर एक लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, और चैनल पे अगर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, और साइड में जो बेल आइकन है उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देना। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।